फ्रेंड्स, ये आज का वीडियो मैंने आपके लिए दूसरा और एक वीडियो बनाया जो कि आगे के अल्फ़ाबेट्स के जो है तो उनकी आवाज़ कैसे निकलती है वो है। आगे का वीडियो है, ये शुरू करता है एम से। एम की आवाज़ होती है मीन, एन की आवाज़ होती है नून की, ओ की आवाज़ होती है वाव की, पे की आवाज़ होती है प की, क्यू की आवाज़ होती है खाफ की, आर की आवाज़ होती है रे की, एस की आवाज़ होती है सीन की, टी की आवाज़ होती है टे की, यू की आवाज़ होती है वाव की, वी की भी आवाज़ वाव की होती है और डब्ल्यू की भी आवाज़ वाव की है, और एक्स की आवाज़ होती है ये की, और वाई की आवाज़ भी होती है ये की, और जेड की आवाज़ होती है जाल की।